गुड आफ्टरनून ऑल मुझे बाहर मो अपार्टमेंट जगदलपुर चित्रकूट जावाई जहाँकि अप्रोक्स 40 किलोमीटर भितर पड़ू चलन जा एबे मु पाखापाखि 20-25 किलोमीटर पलि आसले आपड़ देखो आगर भी होर्डिंग मराई आप देखा लिखाई और 20 किलोमीटर मु आसिक पहुँची गली चित्रकूट वाटरफॉल रे से रास्तार आम ए जाऊँ साइड गुटा पूरा जंगल टाइप अच्छे सब पत्थर भी बहुत अच्छे देखो केते विजिटर्स सब आसुँच फैमिली भी बहुत आसते बहुत भीड़ भी ये टाइम रे हुए मु मंडे आसती तथापि मुझे देखिपी बहुत भीड़ अच्छी ना संडे रे आम थे आसलु किस दिन पूर्व 3-4 मंथ्स पूर्व बहुत संडे रे बहुत भीड़ रुए मंडे रे फिर भी आसी आराम से बहुत लोग रोचे बुलिकी जापर देखो व्यू पूरा केमती पूरा मस्त व्यू आपण भी आसीपर बहुत बढ़िया जगह देखो मुझे वाटरफॉल पाखु पूरा जावाई पूरा बोट्रे बसीगली बोटिंग करने यार पर पर्सन 50 रुपीज नौकरी अप्रोक्स 10 जन पाखापाखि बसिकी जापर बढ़िया व्यू तो पूरा मस्त रोचे आपड़ आसले भी बोट्रे बसापी पूर्व लाइफ जैकेट आपको दे दूसरी पिंधापी जो आम सेफ प्रोटेक्शन रोचे कि पड़गले कि बचार संभावना रोचे पूरा पाखक गले पूरा पानी बहुत पड़े आप ओदा भी देखो मुझे जो वीडियोटा नहीं पूरा वाटरफॉल पूरा पाखर नहीं देखो पूरा मोबाइल रिकॉर्डिंग ही कर पूरा मोबाइल ही भिजी जाऊँगी कि सिनेमैटिक वीडियो एंजॉय करूँ तलू बुलिक ऊपर आसी देखो ऊपर व्यू भी बहुत बढ़िया अच्छे एवं मुझे जगदलपुर को रिटर्न करुँच जगदलपुर भल भल जगह आपको देखिए थैंक्स फॉर वाचिंग बाय।